नमस्कार। कल ये लॉकडाउन खत्म हो जाएगा। कोई कहता है फिर से मुस्कुराएगा इंडिया, कोणी म्हणतं वाट दिसू देगा देवा। ये दुनिया और इंडिया फिर से मुस्कुराएगा भी आणि वाट सुद्धा दिसणार। लेकिन जब ये लॉकडाउन खत्म हो जाएगा ना, तो बहुत सारी गाड़ियां रस्तों पे घूमेंगी, फिर से जंगल कटेंगे, फिर से ऑक्सीजन लेवल कम होगी, फिर से पोल्यूशन बढ़ेगा और एक बार फिर से हमें अपनों के लिए टाइम नहीं होगा। तो एक बार ध्यान से सोचिए, ये वायरस हम इंसान लोग हैं या ये कोरोना। कल ये कोरोना खत्म भी हो जाएगा और होगा भी, फिर भी बहुत सारे लोग यही चाहेंगे, यही सोचेंगे कि ये कोरोना नहीं लेकिन ये लॉकडाउन साल में एक बार तो जरूर आना चाहिए। और शायद ये सही भी है, क्योंकि ये लॉकडाउन ही शायद एक ऐसा तरीका है जिसे ये धरती, ये पृथ्वी और ये संसार रिचार्ज हो रहा है। और जो भी हमें ये कोरोना ने सिखाया है ना, उसे भूलिए मत। सो फॉर नाउ स्टे होम, स्टे सेफ। जनहित में जारी और जल्दी से खत्म हो जाए महामारी।